सुनो, भागलपुर एक्सप्रेस प्लेटफॉर्म नंबर 6 की जगह 8 पे आने वाली है, भागो। हाँ, अरे ये तू पागल है तू अबे चौबे जी बैठते हैं आजकल जो है अपने आगरे वाले अस्पताल में, मेंटल वाले में। हाँ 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 हाँ, उनको फोन लगा, बोले एक बेड जो है इसका बुक करें। अरे नहीं नहीं मैडम, मैं समझ गया, ठीक से समझ गया इस बार मैडम। अब से जिस ट्रेन से मुझे जाना होगा या आना होगा ना, सिर्फ उसी की इंक्वायरी इनसे करूंगा। झंडा लहरा के आया हूँ, फट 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 फट। तू निकलो जब इतना समझ गए हो तो गेट आउट। जी जी चलिए भाई साहब, आप बार बार यहाँ क्यों? ओके थैंक यू, झंडा लहरा के आया हूँ, फट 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 फट। सी आओ ना यार। डेंड्रफ। हाँ हाँ ठीक है। फोन फोन? हाँ है ना मैडम, 2 फोन है ये रहे। किसी का फोन आया था? नहीं, क्यों? नहीं करते लोग फोन। सर, अरे सर कहाँ जा रहे हैं आप? अरे आज तो वो कमिश्नर साहब का फोन आ सके है ना, आपको एनकाउंटर पे जाना पड़ सकता है। तभी तो हम भाग रहे हैं। वो भाग जाएगा, वो भाग जाएगा। अब हमें इन्फॉर्मेशन मिली कि कातिल सिंह आसपास यहीं कहीं घूम रहा है, और अगर हम पहुंचे नहीं तो भाग जाएगा। आज हम उसे छोड़ेंगे नहीं मिस्टर चौटाला। आज हम ना उसे गोली मारकर रहेंगे, उसका एनकाउंटर करेंगे हम। और अगर हमें कुछ हो गया ना मिस्टर चौटाला, अगर बाय चांस हमें कुछ हो गया, मतलब हम शहीद हो गए, अगर हो गए तो हमें याद करिएगा जरूर। ओहो ओहो, क्या बात है सर? रोइएगा नहीं ना, रोइएगा नहीं, एक शहीद की तरह याद करिएगा, एक ब्रेव सोल्जर की तरह। हैं? तो हम चले। ਗੱਲਾਂ ਗੋਰੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟੋਏ ਅਸੀਂ ਮਰ ਗਏ ਨੀ ਓਏ ਹੋਏ ਓਏ ਹੋਏ ਤਬਾਹੀ ਪੈ ਗਈ ਓ ਕੁੜੀ ਕੱਢ ਕੇ ਕਾਲਜਾ This one? दिस वन। Oh yeah. ए गोपी, देख यार, मैडम तो अभी तक आई नहीं। तो अगर बाई चांस मैडम आ जाएं तो उनसे कह देना कि मैं बाथरूम में हूँ, बहुत भूख लग रही है यार, बाहर जाके थोड़े भजिए वजिए खा के आता हूँ। अरे यार, ये मैं आगे क्यों नहीं बढ़ रहा हूँ? ये मैडम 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 मैडम। Well bro, what is the happen is the बांदा रोड में बस स्टैंड is the अबे फूट ले, हैं? टस वही बहाता रहेगा तू। मैडम मुझे तो लगता है वो जिज्ञासु फिर इसके इंक्वायरी काउंटर पे आया और ट्रेन की जगह बाकी सारे सवाल पूछ गया। जल्दी बोल ले जल्दी। हाँ मैडम, बोलता हूँ मैं। मैडम इस बार है ना, उसने अपनी ट्रेन के बारे में इंक्वायरी की, मुझसे पूछा कि जिस ट्रेन से मैं सफर करने वाला हूँ वो ट्रेन कौन से प्लेटफॉर्म पे आएगी? नहीं, वो ट्रेन कितनी लेट है? नहीं दादाजी, उसने मुझसे पूछा कि ये जिस ट्रेन से मैं सफर करने वाला हूँ वो ट्रेन कब बनी थी, उसमें कितने डिब्बे हैं, उसमें कितने टॉयलेट बाथरूम है, कितनी ट्यूबलाइट्स है, कितने फैंस है। अरे यार तो बता देते, सिंपल सा सवाल था। बंदे को अपने काम के बारे में पता होना चाहिए, अपने जॉब के बारे में पूरी नॉलेज होनी चाहिए। इस पुलिस चौकी का एड्रेस क्या है गोपी? Well, मन ने नौकरी करते हैं कितने साल हो गए? तेने खुद को कितने साल हो गए नौकरी को? अबे जगत दादा, चुप भाई।
अरे वो तो सब ठीक है मैडम, उसने मुझे और पूछा ये जो ट्रेन से मैं सफर कर रहा हूँ वो ट्रेन कौन से स्टेशन पे रुकेगी, कितनी मिनट के लिए रुकती है, उस ट्रेन का ड्राइवर कौन है। मैडम मेरी समस्या काबिल गौर है, मालवा एक्सप्रेस 1 घंटा बिफोर है। अबे ये बहुत ज्यादा हो रहा है जिज्ञासु का, इसकी जिज्ञासा मिटाओ। एक काम करो बालकों, जरा इसकी इंक्वायरी बिठाओ, इसकी दिनचर्या रातचर्या सबकी जो है रपट निकालो और डेमो की तैयारी करो। 2-4 चीजें हम बता दिया करो, लाइट कितनी है, पंखे कितने हैं, क्या है ये? आपको पता है मैडम ने इतना पूछा, मुझे पता है कि इसको ईमान चौकी बोलते हैं, ये रावणपुर है। अपने जॉब के बारे में ध्यान दीजिए। सॉरी 1987 या 1857। सॉरी डूड। इम्प्रूव योरसेल्फ दादाजी। मॉम चुप कर। मम्मी जी, शी एंड शी कमिंग इज द। एक्सक्यूज मी मैडम, झंडा लहरा के आओ, फट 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 फट। मैडम आपने हमें यहाँ क्यों बुलाया? भाई ऐसा है कि तुम लोगों को इसलिए बुलवाया है ताकि हम देख सके कि राजधानी जो है काउंटर पे बैठ के कैसे जवाब देता है और तू इससे किस टाइप के और कैसे कैसे क्वेश्चन आंसर पूछता है। ओके? हाँ तो मैडम उसके लिए तो आपको स्टेशन पे आना पड़ेगा। सुनो, राजधानी एक्सप्रेस आ चुकी है, भागो। क्या? ओ हमारी मैडम स्टेशन नहीं जाती है, स्टेशन खुद चल के हमारी मैडम के पास आता है। लुक, दिस इज द इंक्वायरी एंड काउंटर इज द। काउंटर? या दिस वन। भाई ऐसा है कि यो एक इंक्वायरी काउंटर है, इसके पीछे राजधानी बैठेगा हैं और जिज्ञासु यहाँ खड़ा रह के इससे पूछेगा क्वेश्चन, जैसे वहां पूछता है ना स्टेशन पे। बेसिकली इट्स अ डेमो। तो मैडम डेमो शुरू करें? ओ या तू मैडम है? हाँ, नहीं जी, मैं तो एमी ही। क्या है वही तू रणवीर सिंह हो रहा है, एवं करके हिट हो जाएगा तू। यूं की। अबे यूं के बसंती है, तू टांगे पे बैठा हुआ यूं की। कैरी ऑन। अबे भाड़ में गया था, कैरी ऑन से परेशान हो रखी हूं मैं आग लगा दूंगी कैरी ऑन पे। चलो अरे करो डेमो, मुंह देख रहे हैं सभी। आओ इधर आ जाओ, इधर आ जाओ। शुरू करते हैं। अरे लेकिन बात ओ ब्रेड पकौड़ा इधर। हाँ चाय भी लेके ना। चाय गरम चाय। दूध है, दूध। लेकिन किधर आएगा? कोल्ड ड्रिंक। अंडे बॉइल्ड अंडे। अरे लेकिन बात कर रहे थे ना, हल्ला काट रखा है कतई। एक्सक्यूज मी भाई साहब, ये अपना मंगला कब आएगी? अरे मंगला का तो मैं भी वेट कर रहा हूँ कि कब झाड़ू मारने आएगी वो। मैं झाड़ू वाली मंगला की बात नहीं कर रहा हूँ भाई साहब, मंगला एक्सप्रेस कब आएगी? सॉरी, मैंने सोचा कि आप झाड़ू वाली मंगला की बात कर रहे हो। मंगला एक्सप्रेस ना वो तो 1.5 घंटे देरी से चल रही है। 1.5 घंटा? देश का कुछ हो नहीं सकता है भाई साहब, ऐसा ही है सब। वेल, ये महाकौशल एक्सप्रेस वेयर इज द? वो तो जा चुकी है। ओह माय गॉड, शी इज कमिंग। भागो। अरे दादाजी, कंट्रोल योर इमोशंस। भाई साहब। हाँ क्या है? ये इंक्वायरी काउंटर ही है ना, झंडा लहरा के आओ, फट। हाँ देखिए, पवन एक्सप्रेस है ना वो 3 घंटे देरी से चल रही है। अरे नहीं, पवन एक्सप्रेस नहीं, मुझे तो बुंदेलखंड एक्सप्रेस के बारे में पूछना है। बताइए कि बुंदेलखंड एक्सप्रेस कितनी देरी से चल रही है?
1.5 घंटे देरी से। 1.5 घंटे देरी से? चल हट। अच्छा, अभी कहाँ पहुंची है? बांदा रेलवे स्टेशन। बांदा। झंडा लहरा के आओ, फट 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 फट। अच्छा, वहां कितनी देर रुकेगी? 5 मिनट। 5 मिनट? एक बात बताइए, वो कोच नंबर 5 कहाँ आएगा? 5 चाय वाले के सामने। उधर ना? झंडा लहरा के आया हूँ, फट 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 फट। थैंक यू। अरे मैडम, ये तो एकदम सही इंक्वायरी कर रहे हैं मैडम, एकदम सही करेक्ट सवाल तो पूछ रहे हैं, क्या गड़बड़ है? यस इज द नहीं नहीं, अरे मैडम ये तो यहाँ पे ठीक तरह से इंक्वायरी करा है, बाकी वहाँ स्टेशन पे तो मैंने जैसा बताया था ना वैसे इंक्वायरी कर रही है। फ्रंटियर मेल निकल चुकी है। अरे भाई ऐसा है, जो मैंने देखना था, सुनना था, समझना था, वो मैंने देख सुन समझ लिया है। अब दोनों निकलो और तू जिज्ञासु, वेरी गुड, ऐसे ही जो है अपनी ट्रेन के सवाल इससे पूछियो। ओके जी मैडम, झंडा लहरा के आओ, फट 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 फट। चलो निकलो। चलो यार। डैंड्रफ। अरे किधर डैंड्रफ? आओ चलो। थैंक यू। अरे मैडम, आप भी ना एक नंबर की बोली हैं। अरे मैडम, कुछ बात समझ में नहीं आई, मतलब इन दोनों के साथ ये पूरा ये डेमो करके फायदा क्या हुआ? भाई अगर बातें थारी इतनी आसानी से समझ में आ जाती तो आज तू हमारी जगह होता और मैं थारी जगह होती है। जीप निकाल। चल गोपी, इसको करने दे यहीं कॉमेडी। ओ जीप, जीप मैडम समझ गया, जीप। मैं आता हूँ ना। मॉम, दिस इज द रूट इज द आई लाइक फ्रूट इज द। अबे अबे वो तो सर जी हैं। हैं? अबे यहाँ क्या कर रहे हैं? सो रहे हैं, सुस्ता रहे हैं? चलना जरा। मैडम, ये कहीं सच में शहीद तो नहीं हो गए? सर, सर, गोपी, सर, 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 सर। आप लोग यहाँ कैसे? सर ये तो हमें पूछना चाहिए, आप यहाँ क्या कर रहे हैं? हाँ सर, आप तो कातिल सिंह को पकड़ने गए थे ना? Why are you sleeping there? Why are you sleeping there? हमें इंफॉर्मेशन मिली कि कातिल सिंह यहाँ पिकनिक मनाने आने वाला है। कैन यू बिलीव, यहाँ पर हमारे होते हुए पिकनिक मनाने आ रहा है वो। तो हमने उसके लिए जाल बिछाया, हम यहाँ लेट गए और उसे लगेगा हम लाश है, और जैसा वो हमारे करीब आएगा हम उसे दबोच लेंगे, कान पट्टी में बंदूक लगे, कुछ तो कहेंगे, क्या कहेंगे हमें नहीं पता, लेकिन कुछ तो कहेंगे जरूर। इसलिए आप लोग अभी यहाँ से जाइए, हम अपना काम करने दीजिए, हम यहाँ के लाश बन रहे, आप लोग अपना काम करिए। ओके ओके, जा रहे हो कि नहीं जा रहे हो? सर वैसे इन केले के छिलकों के बीच आप लाश नहीं कैलाश लग रहे हैं। अबे हमने केले नहीं खाए, कोई और खा के फेंक कर गया, पर हम क्या करें? अपना काम करिए, हम अपना काम करने दीजिए। ओके ओके Okay. गो Go. Oh my gosh, mom, look here. अरे आ गया, हाँ चलिए चलिए। बच गए यार। दादाजी, दादाजी मुझे बताइए ना, मुझे अरेस्ट क्यों किया? झंडा लहरा के आओ, फट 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 फट। देखो, झंडा तो तुम्हारा मैडम लहराएंगी जब वो आएंगी। बात करें हमिंग, शी इज कमिंग, ओके बाय। मैडम मुझे क्यों अरेस्ट किया? मैं तो झंडा लहरा के आया हूँ, फट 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 फट। भाई ऐसा है कि कल रात आलिंगन टाकीज के बाहर नुक्कड़ पे एक वारदात हुई
और वारदात भी कैसी, मतलब ऐसी कि क्रिमिनल को कम से कम 20 साल की लगेगी यार, बताओ। और तू अकॉर्डिंग टू पुलिस इंफॉर्मेशन, तू जो है आलिंगन टाकीज के बाहर नुक्कड़ पे रात को 12:05 तक एग्जैक्टली था। और वारदात हुई है रात को 12:04 पे। तो भैया हु इज डन वारदात? ऑब्वियसली तूने करी है, यू आर कल्प्रिट। एक मिनट मैडम। मैडम मैं आलिंगन टॉकीज में था पर बाहर नहीं था, मैं अंदर था मैडम। मैं वहां पे धोबन से नैना लड़ाई के भोजपुरी फिल्म देखने गया था मैडम। झंडा लहरा के आया हूं, फड़। हम कैसे मान ले कि तुम आलिंगन टॉकीज के अंदर थे और बाहर नहीं थे? अरे मैं अंदर था, अंदर मतलब वो, अरे मैं अंदर था मतलब मैं अंदर था, झंडा लहरा के आया हूं, फड़। बट व्हाट इज द इम्प्रूव इज द प्रूफ। या दिस वन। बट व्हाट इज द इम्प्रूव इज द प्रूफ। या दिस वन। देख भाई, ऐसा है, अगर तू इतना ही आलिंगन टाकीज के अंदर था तो हमारी इंक्वायरी के जो है कुछ जवाब दे दे तू सवालों के। ओके? हाँ। आलिंगन टाकीज में सीटें कितनी हैं? किस कलर की हैं सीटें? हैं पंखे कितने हैं? कौन से रंग के पंखे हैं? कितने ब्लेड्स हैं पंखों में? पर्दों का रंग क्या है वहां के? किस साइज और लेंथ और ब्रेड्थ वगैरह सब बताओ। और भैया वहां का जो वॉचमैन है उसके सर पे कितने बाल हैं? उसका रंग सांवला है कि गेरुआ की गोरा की चितकबरा? और भाई कैंटीन वाले की बीवी जो है उसकी कितनी बहनें हैं? उसके बच्चे कितने हैं? उसके घर का स्क्वायर फीट कितना बड़ा एरिया है? घर के बाहर आंगन है कि नहीं? आंगन है तो झूला है कि नहीं? झूला है तो उसमें कौन बैठता है? उसके बच्चे या पड़ोसी के बच्चे? पड़ोसी के कितने बच्चे हैं? पड़ोसी के पेट का नाम क्या है? टर्टिल का क्या नाम है उसके? और बाजू वाले के घर में कुत्ते हैं या नहीं? कुत्ते हैं तो लाइसेंस है कि नहीं? और भैया लाइसेंस है तो मैडम बस मैडम मैं समझ गया मैडम। मैं आपका इशारा समझ गया मैडम। मैडम मुझे माफ कर दीजिए मैडम, आज से मैं अपने झक्की पने को छोड़ दूंगा मैडम। झंडा लहरा के आया हूं, फड़। भैया ऐसा है, ये रियलाइज हुआ है तैने कि ऐसे फालतू के झक्की क्वेश्चन अगर किसी से पूछे जाए तो उसका क्या हाल होवे? हाँ मैडम पता लग गया मैडम, बहुत जोर से लगता है मैडम। मुझे माफ कर दीजिए मैडम, माफ कर दीजिए प्लीज। झंडा लहरा के आओ, फड़। तो माफी मांगनी है तो उस राजधानी से मांगो। राजधानी कम देयर। यस दादाजी। राजधानी भाई साहब मुझे माफ कर दीजिए। देखिए मैं कसम खाता हूं आज के बाद मैं आपको कभी नहीं सताऊंगा। अरे आपको क्या, मैं कभी किसी को भी नहीं सताऊंगा। झंडा लहरा के आया हूं, फड़। ओके दोस्त ओके, मैंने तुझे माफ किया, जा। सुनो, पुष्पक एक्सप्रेस जो है ना वो अपने निर्धारित समय पे आ रही है। एंजॉय। अरे चलो निकलो, पुष्पक एक्सप्रेस पे जाके जो ना छत पे छैया नाचो जरा, रीलिव द गुड सॉन्ग्स, जाओ। मैडम झंडा लहरा के आओ, फड़। डैंड्रफ। अरे आओ यार, डैंड्रफ क्या दोस्त। क्या बात है मैडम, क्या बात है, केस सॉल्व कर दिया आपने। हाँ क्या फर्स्ट टाइम करा है मैंने केस सॉल्व? यहाँ क्या बात है मैडम, ज्यादा यहाँ लाड़ में एकदम चमचागिरी में आने की जरूरत ना है। क्या बात है। मिस चौटाला, हम आपका चूज किया हुआ शर्ट पहन कर आए, कैसा लग रहा है? क्या बात है सर, आप तो एकदम ऋतिक रोशन लग रहे हैं। सच्ची? मुच्ची धूम धूम